during flow of the fluid, if there are two points, at every point, the energy per unit volume or energy per unit mass or total energy will always be same. Kis basis pe? Principle of conservation of energy. Principle of conservation of energy हम पहले भी एक बार पढ़ चुके हैं. In case of when a ball is thrown up or when the ball is falling down. If the ball is falling down, its velocity keeps on increasing. If the velocity is increasing, the kinetic energy is increasing. So kinetic energy is not stationary. It is increasing. It is changing. Then, is the energy changing? Our answer is no. Energy is always conserved, but kinetic energy is changing. So what is our explanation to that? That what is conserved is not kinetic energy, but what is conserved is the total mechanical energy. Total mechanical energy. And total mechanical energy of the ball consists of potential energy, half, that is mgh plus kinetic energy, half mv square. This total always remain conserved. Simply, in the same way, if there is flow of a liquid, then what is conserved? It is kinetic energy? No. Is it only potential energy? No. Is it only energy due to pressure? No. Then what is conserved? Sum of all the things. That is conserved. So at one place, location number one, what is the total energy with the fluid? That is P1 plus H1 rho g plus half rho V1 square. This we have done in the previous class. This is what? Energy per unit volume. Now, at another point after some flow, the velocity has changed, the height has changed, the pressure has changed. Again, we calculate the total energy with this formula. P2 plus H2 rho g plus half rho V2 square. This is 2, 2, 2. And this energy and this energy should be same. This is Bernoulli's principle, and that is principle of conservation of energy. Okay. Now, if this is the equation, this gives us one understanding. That if one type of energy is increasing, if one type of energy increase, what is the effect on other type of energy? It will decrease. क्योंकि तीनों का sum कैसा रहना है? Same. Right? तो ये अब हमको समझ में आ गया कि अगर एक टाइप की एनर्जी कम होगी तो दूसरे टाइप की एनर्जी ज्यादा हो जाएगी. ओके, दिस इज वन थिंग. अदर थिंग, इफ द लिक्विड इज फ्लोइंग इन सच ए केस दैट हाइट इज नॉट चेंजिंग, हाइट इज नॉट चेंजिंग, दैट मीन्स H1 इज इक्वल टू H2. सो फॉर फ्लो इन सेम हाइट H1 is equal to H2. That is equal to H. So this will be H rho g, this will be H rho g, both are cancelled. So our equation reduced to P1 plus half rho V1 square is equal to P2 plus half rho V2 square. Here half is a constant quantity and rho is डेंसिटी ऑफ द फ्लूइड, दैट इज ऑल्सो ए कॉन्स्टेंट. अब हमारे पास दो वेरिएबल बचे, पी वी. नाउ वी कैन अप्लाई दैट इफ दिस प्रेशर डिक्रीज, व्हाट विल हैपन टू वेलोसिटी? वेलोसिटी विल इंक्रीज. एंड इफ दिस प्रेशर इंक्रीज देन वेलोसिटी विल डिक्रीज. ये दोनों चीजें, ये रिलेशन हमने याद कर लिया बिटवीन प्रेशर एंड वेलोसिटी. राइट, सो व्हाट इज दिस रिलेशन? इफ वेलोसिटी से शुरू करते हैं, इफ वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड इंक्रीज देन व्हाट इज इफेक्ट ऑन प्रेशर? द प्रेशर विल डिक्रीज, द प्रेशर डिक्रीजेस. ये वाला नियम आपको याद रखना है. ये हमने क्या कर दिया, हाइट इज सेम, उस कंडीशन में अप्लाई किया. एंड दिस इज अ वेरी वर्सेटाइल क्वालिटी. इस क्वालिटी से, इस रिजल्ट से नेचर में बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जिसको हम लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है. ओके, सो
the velocity of fluid, whenever it increases, the pressure will decrease. इसके बहुत सारे examples आपको याद करने हैं और इसको दोनों तरह से पूछा जा सकता है कि ये एग्जाम्पल किस फिनोमिना का है, ऐसा भी, या इस फिनोमिना का एग्जाम्पल बताइए. ओके, तो इसमें हम लोग कुछ चीजें देखते हैं. फर्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इससे एक्सप्लेन करते हैं, दैट इज फ्लोइंग ऑफ, और आई शुड से लिफ्ट ऑफ ए एरोप्लेन. व्हेन ए एरोप्लेन रन्स, इट गेट्स लिफ्टेड इन द एयर. ये जो हाइट लेता है, हवा में जो उठ जाता है, कैसे उठेगा? नीचे से कोई फोर्स लगाएगा. फोर्स का, प्रेशर का हमको फॉर्मूला मालूम है, प्रेशर इनटू एरिया. तो नीचे से इसको अगर नेट प्रेशर मिलेगा, फोर्स मिलेगा, तो ये ऊपर उठ जाएगा. दिस इज ए लिफ्ट. ये जो लिफ्ट होती है, ये हवा के चलने से एरोडायनेमिक लिफ्ट होती है. इसी को एरोफॉइल बोलते हैं और एरोडायनेमिक लिफ्ट होती है. ये क्यों होती है, कैसे होती है, दिस कैन बी एक्सप्लेन बाय बर्नौलीज़ थ्योरम. सो फर्स्ट वी विल स्टडी एरोडायनेमिक लिफ्ट, एरोफॉइल और एरोडायनेमिक लिफ्ट ऑफ एरोप्लेन. ओके, ये प्रिंसिपल हमको याद रखना है. इफ द वेलोसिटी इंक्रीजेस एट एनी प्लेस, देन इट्स प्रेशर विल डिक्रीज. ओके, एक एरोप्लेन, let us say this is aeroplane and these are the wings. इस तरह से एरोप्लेन चलता है और ये उसका विंग है. इस विंग को जब ये ऐसे चलेगा तो सामने से एयर ऐसे आएगी और ऐसे ये हवा को काटते हुए चलेगा, राइट? तो यहां से अगर ये ऐसे जा रहा है इस तरह से, तो इसको एयर किस डायरेक्शन में मिलेगी? इस डायरेक्शन में इसको एयर मिलेगी और इस एयर को कट करते हुए इसका विंग आगे चलता चला जाएगा, ऐसे जाएगा. ये जो यहां पर एयर के, मान लीजिए ये एयर के दो पॉइंट हैं, दिस इज ए, दिस इज बी. ये विंग यहां पर आया, इसने ए बी के बीच में जगह बनाई और ऐसे इसको चीरता हुआ यहां पर चला गया और हवा ऐसे फैली, फिर यहां पर गया. यहां से जब ये आगे बढ़ जाएगा और इससे आगे बढ़ जाएगा तो ए बी फिर अपनी जगह पर आ गए, ए बी. सो इससे मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ए और बी रिलेटिव मोशन नहीं लेते. रिलेटिव मोशन कि ए आगे चला जाए बी पीछे रह जाए, ऐसा नहीं होता है. ए बी यहां है, जब यहां से एरोप्लेन चला जाएगा तब भी ए बी वहीं पर है, लेकिन जब ये एरोप्लेन जाएगा तब क्या होगा उस समय देखिए. ये वाला जो विंग हमको दिखता है, इसकी यहां साइड से हम शेप देखते हैं. ये शेप ऐसी हो सकती है, ऐसी हो सकती है, ऐसी हो सकती है, कई तरह से हो सकती है. तो इसकी शेप एक पर्टिकुलर शेप ही बनाई जाती है, कोई भी शेप नहीं चलेगी. इसकी जो शेप होती है वो इस तरह से बनाते हैं विंग को, ये ऐसे. इसमें क्या होता है, ये वाला पॉइंट पी और ये वाला पॉइंट क्यू. अगर आप पी से क्यू तक आना चाहते हैं, देयर आर टू पार्ट टू कम, वन इज दिस स्ट्रिंग एंड अदर इज दिस. ये ऊपर वाला, ये नीचे वाला, कौन सा पाथ लंबा है? ऊपर वाला पाथ लंबा है. अब ये विंग ऐसे चला और इस तरह से चला और हवा को चीरते हुए गया, इसकी वेलोसिटी है v. इस पर जो आदमी खड़ा है, इस पर जो ऑब्जर्वर है, उसको क्या लगेगा कि एयर इधर आ रही है, एयर इधर आ रही है, किस वेलोसिटी से? v.
ओके okay. ये वी वेलोसिटी की एयर इधर आती है और जब विंग यहां पर पहुंचता है तो विंग यहां पर है ऐसे, जब इस तरह से पहुंचेगा तो हम क्या देखते हैं, ए बी जो यहां थे बाद में भी यहीं पर रहेंगे, लेकिन जब ये यहां से जाता है तो एयर के पार्टिकल को कैसे ट्रेवल करना पड़ता है, एयर के पार्टिकल को इस तरह से ट्रेवल करना पड़ता है कि यहां पर जो ए बी थे यहां के पार्टिकल को ऐसे ऊपर जाना है और यहां चले आना, यहां के पार्टिकल को सीधा आना है, इसके ऊपर के पार्टिकल को ऐसे जाना है और इसके ऊपर के पार्टिकल को इस तरह से, और अब आप देखेंगे कि यहां का पार्टिकल ऐसा से ये वाला स्ट्रेट, तो देखिए जब आप डायग्राम बनाते हैं तो यहां पर स्ट्रीम लाइंस हमने बनाई 1 2 3 4 5 6 बराबर डिस्टेंस है, इधर से जब ये एयर चली थी तो 1 2 3 4 5 6 बराबर डिस्टेंस है, ये 6 स्ट्रीम लाइन इधर, ये 6 स्ट्रीम लाइन इधर, और ये एरोप्लेन का विंग बीच से चीरता हुआ निकल गया। अब ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट जो ए बी था अभी भी यहां पर क्या है, ए बी। अब बताइए ये जो पार्टिकल नंबर 4 ए पर था, यहां पर पहुंचा ए पर, तो डिस्टेंस इसने ये ऊपर वाला ट्रेवल किया, जबकि बी ने नीचे वाला डिस्टेंस ट्रेवल किया, किसने ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया, ए ने ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया, पर यहां से ए बी ऐसा खुले और ये प्लेन गया फिर ऐसा आ गए, यानी ए और बी आगे पीछे तो नहीं हुए, एक टाइम पर यहां पर थे फिर प्लेन चला गया फिर यहां पर आ गया, टाइम दोनों को बराबर लगा पर ये वाले पार्टिकल को ज्यादा चलना पड़ा और ये वाले पार्टिकल को कम चलना पड़ा, रिलेटिव मोशन की बात कर रहे हैं। इसमें आप ये डिस्कस नहीं करेंगे कि एरोप्लेन चल रहा है या हवा चल रही है, क्यों, क्योंकि रिलेटिव मोशन में किसी भी एक चीज का चलना काफी है, राइट हवा रुकी है एरोप्लेन चल रहा है, एरोप्लेन रुका है हवा चल रही है, दोनों का इफेक्ट एक ही होता है, राइट तो हम ये मानते हैं कि यहां से ऐसे हवा चली, हवा चली तो किस पार्टिकल को ज्यादा चलना पड़ा, ए को ज्यादा चलना पड़ा, अगर ए को ज्यादा चलना पड़ा और दोनों का टाइम बराबर है, क्योंकि एरोप्लेन को यहां से यहां तक आने में टी टाइम लगता है, यहां से चला यहां आया टी टाइम लगा, फिर यहां से चल के यहां चला गया फिर टी टाइम लगा, उस टी टाइम में ए ने ज्यादा लंबा ट्रेवल किया और बी ने कम ट्रेवल किया, तो ये कैसे हो सकता है, तो इसका ए की वेलोसिटी ज्यादा है, उसको जल्दी जल्दी भागना पड़ा क्योंकि उसको लंबा डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ता है, तो ये अपनी वेलोसिटी को बढ़ा देता है, तो ए की वेलोसिटी बढ़ जाती है और बी की वेलोसिटी सेम रहती है जो एरोप्लेन की वेलोसिटी है, तो ये वेलोसिटी है वी वन और इस वेलोसिटी को हम मान लेते हैं वी टू। ओके अब ए का पाथ ज्यादा लंबा है तो इसमें अब हम नोट कर लेते हैं, सिंस पाथ ऑफ ए इज लार्जर, सिंस पाथ ऑफ ए इज लॉन्गर then path of B, but time period is same, but time period is same, therefore velocity of A is more, that is V of A is larger than V of B. V of A is more than velocity of B. ये बात सबको समझ में आ गई? Applying Bernoulli's theorem.
अप्लाइंग बर्नौलीज थ्योरम. अगर वेलोसिटी इंक्रीज होती है तो प्रेशर का क्या होगा? यस, डिक्रीज होगा. क्यों? क्योंकि ये स्ट्रीमलाइन फ्लो है. आपको दिख रहा है स्ट्रीमलाइंस? यस, जितनी लाइनें दिख रही हैं ये सब क्या है? स्ट्रीमलाइंस. तो ये एक स्ट्रीमलाइन फ्लो है. इन दिस स्ट्रीमलाइन फ्लो, दिस स्ट्रीमलाइन इज मूविंग विद वेलोसिटी v2, दिस स्ट्रीमलाइन इज मूविंग विद वेलोसिटी v1, दैट इज va एंड vb. हियर va इज va एंड दिस इज vb. सो va इज मोर देन vb. और अब हमको मालूम है कि अगर जहां वेलोसिटी ज्यादा होती है वहां का प्रेशर कम हो जाता है. देयरफॉर प्रेशर pa इज लेस देन pb. ओके, प्रेशर एट a इज लेस देन प्रेशर एट b. दिस इज अप्लाइंग बर्नौलीज थ्योरम. ये हमने बर्नौलीज थ्योरम को अप्लाई किया समझने के लिए. तो ऊपर का प्रेशर कम, नीचे का प्रेशर ज्यादा. अगर ऊपर का प्रेशर कम और नीचे का प्रेशर ज्यादा है तो इसमें ऊपर उठने की क्या बात है? तो देखिए, प्रेशर कम होने से क्यों ऊपर उठेगा? प्रेशर क्या करता है? प्रेशर अप्लाइज फोर्स. इट इज इफेक्ट ऑफ फोर्स. किस पर फोर्स लगाता है? टू द सर्फेस इन कॉन्टेक्ट. ऊपर वाली सरफेस, ये वाली सब एयर के कांटेक्ट में है और ये पूरी एयर मिलकर इस पर प्रेशर लगाती है. उसकी डायरेक्शन किधर होगी? नीचे. ये नीचे प्रेशर लग रहा है और ये इसको नीचे दबाती है. कितने प्रेशर से? पी ए. ये ए लेयर है तो ये जो प्रेशर है ये कौन सा है? पी ए. नीचे की जो लेयर है ये भी प्रेशर लगाती है ऊपर की तरफ, ये. और ये प्रेशर का नाम हमने क्या दिया? पी बी, क्योंकि ये बी लेयर ने लगाया. अब बताइए कौन सा प्रेशर बड़ा है, कौन सा छोटा है? पी बी बड़ा है. पी बी बड़ा है. प्रेशर क्या बनाता है? फोर्स. प्रेशर इनटू एरिया इज इक्वल टू फोर्स. तो एरिया यहां से यहां तक बराबर है दोनों के लिए, भले शेप ऐसी हो या ऐसी हो, ऐसा एरिया, हॉरिजॉन्टल एरिया दोनों के लिए बराबर है. ओके, तो ये प्रेशर ऊपर लगता है, ये प्रेशर नीचे लगता है. प्रेशर बी इज लार्जर, तो फोर्स बाय दिस सरफेस विल बी लार्जर. फोर्स ऑन दिस सरफेस विल बी लार्जर, फोर्स ऑन दिस सरफेस विल बी लेस. तो नेट फोर्स किधर बनेगा? अपवर्ड. और ये नेट फोर्स इसको ऊपर उठा देगा. बस. So that is known as lift, aerodynamic lift. Sir. Okay. So PA is less than PB, therefore F, thrust on A is less than thrust on B. The net force is upward. The net force is upward. This lifts aeroplane. This is aerodynamic lift. Yes. इसके बदले और कोई शेप होगा तो क्या चेंज होगा? हाँ, अगर इसके बदले में और कोई शेप होगा तो लिफ्ट नहीं आएगी. लिफ्ट आने के लिए क्या जरूरी है? कि ऊपर की वेलोसिटी ज्यादा हो और नीचे की वेलोसिटी कम हो. तो हमको शेप ऐसी बनानी ही पड़ेगी कि ऊपर की लेंथ ज्यादा हो, नीचे की लेंथ कम. अगर नहीं बना सकेंगे तो ये ऊपर नहीं उठेगा. कोनिकल शेप इसलिए होता है सामने का कि वहां पर एयर का रेसिस्टेंस, एयर का थ्रस्ट ऐसे कम पड़ेगा. ऐसा साइड से कट जाएगी है तो उसका परपेंडिकुलर फोर्स कम पड़ेगा, इसलिए उस सामने की शेप ऐसी. ठीक है. तो एरोप्लेन का फ्लो, एरोप्लेन का उड़ना अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि हवा में चलते हुए जहां पर कोई भी फ्रिक्शन नहीं है वो मुड़ता कैसे? उसको रखने, पैर रखने के लिए कोई सड़क नहीं है फिर भी वो मुड़ता है, गोल चक्कर लगाता है, ऐसा भी चक्कर लगा लेता है, वर्टिकल भी, इधर भी मुड़ जाता है, नीचे चला जाता है, ऊपर चला जाता है. ये सब मैनूवियर कैसे होता है, इस सब जगह हम लोग
ये बर्नौलीज़ प्रिंसिपल को अप्लाई कर सकते हैं। विंग्स में फ्लैप्स लगे रहते हैं, ये जो विंग इसका ऐसा रहता है, इस विंग में फ्लैप रहते हैं, इस फ्लैप को हम लोग ऊपर या नीचे कर सकते हैं। फ्लैप को ऐसा नीचे करेंगे, इससे एयर टकराएगी और एरोप्लेन नीचे चला जाएगा। इस फ्लैप को ऐसा ऊपर करेंगे, इससे एयर टकराएगी, एरोप्लेन पीछे झुक जाएगा। देखिए, अगर इसको हम दबाएंगे तो ये पीछे झुका, अगर पीछे की तरफ झुका तो उसका मुंह किधर हो जाएगा, ऊपर, और ये ऊपर चढ़ जाएगा। तो ये पूरा विंग लिफ्ट क्रिएट करता है, लेकिन ऊपर जाना नीचे जाना उसके लिए ये यहां पर फ्लैप्स रहते हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब आप एरोप्लेन देखें तो देखिएगा, उसमें आपको बीच में फ्लैप्स दिखेंगे, दरवाजे जैसे हिंज लगा रहता है, और ये पायलट उसको कंट्रोल करता है ऊपर चढ़ने के लिए या नीचे उतरने के लिए। और ये हम लोग सोच सकते हैं, ऐसा करेंगे ऊपर चला जाएगा, ऐसा करेंगे तो नीचे चला जाएगा, इस तरह से। और मुड़ने के लिए इसके पीछे एक रडार लगा रहता है, पीछे में जब एरोप्लेन ऐसे उड़ता है सामने की तरफ जा रहा है तो पीछे में ये एक फ्लैप लगा हुआ है। अब आप सोच सकते हैं, ऐसा जा रहा है और हमने इसको ऐसा कर दिया, ऐसा करने से इस पर ऐसा प्रेशर पड़ेगा और इस पुश के कारण ये एरोप्लेन ऐसा हो जाएगा, इसका मुंह इधर चला जाएगा और ये मुड़ गया। ऐसा किया तो इधर पुश लगेगा और ये ऐसा मुड़ जाएगा, इस तरफ मुड़ जाएगा। इस तरह हर जगह हम लोग एयर प्रेशर से उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि किस तरह से ये अपनी अलग अलग वेव्स लेता है। ओके, यस। देखिए कि अगर ये उड़ते हुए ऐसे गया और नीचे फोर्स लगा, ऊपर उठ गया, ऊपर उठते उठते 5000 फीट चला गया। अब इसको और ऊपर नहीं जाना है, लेकिन आगे तो बढ़ रहा है, आगे बढ़ रहा है तो इसको लिफ्ट तो मिलेगी। तो फिर ये क्या करता है, यहाँ के अपने फ्लैप को नीचे कर देता है। अगर यहाँ से इसने फ्लैप को ऐसा नीचे कर दिया तो इस एयर का रास्ता ये बना। अब ये रास्ता भी लंबा हो गया, इसकी वेलोसिटी और इसकी वेलोसिटी बराबर हो गई, तो प्रेशर भी दोनों का बराबर हो गया। अगर प्रेशर बराबर हो गया तो ऊपर नीचे उठना बंद हो जाएगा। समझ में आया? इसी तरह से अगर इसको ऊपर उठना है तो इसमें यहाँ पे एक फ्लैप और खोल देंगे, ये फ्लैप को ऐसा ऊपर कर देंगे, ऊपर कर देंगे तो ये रास्ता और लंबा हो गया, प्रेशर और कम हो जाएगा, प्रेशर और कम हो जाएगा, ये और ऊपर उठ जाएगा। सो दिस इज एरोडायनेमिक लिफ्ट एंड दिस इज एक्टिंग ऑन द बेसिस ऑफ बर्नौलीज़ प्रिंसिपल। स्प्रेयर्स, मैकेनिकल स्प्रेयर्स क्या होते हैं? एक बॉक्स में हमारे पास लिक्विड है और इस लिक्विड को हम स्प्रे करना चाहते हैं। यहां से हमने एक पाइप लगाया, ऐसे ऊपर की तरफ एक पाइप लगाया, ओके। ये पाइप इसके अंदर तक डूबा हुआ है, यहां पर एक और पाइप है, ये एक पिस्टन है। अब इधर ध्यान दीजिए, ये सिलेंडर है, ये पिस्टन है। इस सिलेंडर में पिस्टन को हम प्रेस करते हैं, प्रेस करने से इधर एयर जाएगी। अगर आपको ये पसंद नहीं है, इसको हटा के हम इसकी जगह कोई भी ऐसी मशीन रख सकते हैं जो एयर का प्रेशर यहाँ से देती है और एयर फ्लो होती है। जैसे कंप्रेसर लगा सकते हैं या कोई दूसरी चीज लगा सकते हैं जिससे यहाँ से एयर जाती रहे। अगर यहाँ से एयर जाएगी तो क्या होगा, यहाँ पर एयर की वेलोसिटी कैसी है? नो वेलोसिटी, जीरो। यहाँ पर एयर की वेलोसिटी जीरो। यहाँ से जो एयर इसके कारण चली ऐसे और यहां से ऐसे निकलती, तो यहां पर एयर के पास वेलोसिटी हो गई v2, यहां पर एयर के पास वेलोसिटी है v1, v1 इज ऑलमोस्ट जीरो। अगर v1 ऑलमोस्ट जीरो है और v2 हाई है तो क्या होगा प्रेशर का, बताइए कहां प्रेशर कम होगा, कहां ज्यादा होगा? v2 में कम होगा, यस, v2 वेलोसिटी ज्यादा है तो यहां पर प्रेशर कम होगा। अगर यहां प्रेशर कम होगा
और यहाँ प्रेशर ज्यादा होगा तो इस लिक्विड का क्या होगा, ये इस कैपिलरी में राइज करता जाएगा। यहाँ पर प्रेशर नॉर्मल प्रेशर है और यहाँ का प्रेशर कम हो गया ड्यू टू वेलोसिटी, तो इस पर फोर्स ज्यादा हो जाएगा और ये लिक्विड ऐसा ऊपर चढ़ता जाएगा। ये लिक्विड ऊपर चढ़ के यहाँ से निकलेगा, जैसे ही ये लिक्विड निकलेगा ये एयर के साथ मिक्स हो जाएगा, मिक्स होकर यहाँ जाकर ये स्प्रे होने लगेगा। तो ये वाला स्प्रे लिक्विड ऊपर क्यों चढ़ा, बिकॉज देयर इज ए प्रेशर डिफरेंस। प्रेशर डिफरेंस क्यों आया, क्योंकि हमने यहाँ पर एयर को मूव किया, मूव करने से एयर का प्रेशर कम हो गया और हाई प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ लिक्विड चलना शुरू हो गया। इस तरह से हम इसको स्प्रे कर सकते हैं और यही चीज आप जगह जगह स्प्रेयर्स में देखते हैं, जैसे कार को जहां पर स्प्रे करते हैं, फर्नीचर स्प्रे करते हैं, वो जो पेंट करते हैं यही सिस्टम होता है। इसमें पेंट रखा रहता है और इसको कंप्रेसर से जोड़ देते हैं, वहां से एयर ऐसे जाएगी और यहां से पेंट स्प्रे होता है। इस तरह के हम लोगों के मेडिसिन स्प्रे करने के भी मिलते हैं स्प्रेयर, वो काम करते हैं। यहाँ पर गैस का स्प्रे लेने के लिए हम लोग यहाँ पर दूसरा गैस यूज भी कर सकते हैं। आप लोग जो स्प्रेयर यूज करते हैं सेंट के या डीओ जो हम लोग यूज करते हैं, उस डीओ में ये सिस्टम नहीं होता है। उस डीओ में ये सिस्टम होता है कि ये जो खाली जगह है, ये इस खाली जगह पर फ्रियॉन भर दी जाती है। फ्रियॉन एक गैस होती है, फ्रियॉन 11 यहाँ भरते हैं कंप्रेस करके, तो वो लिक्विड बन जाती है और वो प्रेशर क्रिएट करती है। फ्रियॉन 11 या फ्रियॉन 12, रेफ्रिजरेटर में भी फ्रियॉन 12 यूज होती है। तो उसकी क्या स्पेशलिटी होती है कि वो जब गैस बनेगी, थोड़े से प्रेशर पर ही, थोड़ा सा प्रेशर कम होते ही वो गैस बनती है, वो क्रिएट करती है प्रेशर और बहुत ज्यादा गैस में कन्वर्ट हो जाती है। इसका ये मतलब है थोड़ा सा लिक्विड है और उसकी हम गैस बनाएंगे तो इतनी सारी गैस बनेगी, और थोड़ा सा प्रेशर हमने दिया तो वो सिकुड़ के इतनी हो जाएगी। तो जब इसमें भरते हैं तो उसको प्रेस करके भरते हैं तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, लिक्विड में। जब हम यहां से उसको दबाते हैं, यहां से इसका प्रेशर रिलीज होता है, और जैसे ही इसका प्रेशर थोड़ा सा रिलीज हो जाता है ये क्या बन जाती है, गैस। गैस बनने से इसका वॉल्यूम बहुत बढ़ता है, वो वॉल्यूम इसको दबाता है और ये वहां से निकलता है। सो दैट इज ए ऑल टूगेदर डिफरेंट थिंग। तो हमारे जो डीओ स्प्रेस होते हैं उस स्प्रेस में बर्नौलीज़ थ्योरम नहीं है। ये कौन से स्प्रे है जिस पर इधर एयर चलती है जिससे हम पेंट करते हैं, वो वाला स्प्रे है, ठीक है। या कई बार घरों में भी यूज करते हैं मॉस्किटोज के लिए, वो एग्रीकल्चर में जो स्प्रेयर यूज किया जाता है वो ये वाला प्रिंसिपल है, तो ये प्रिंसिपल उसमें यूज किया जाता है। और आजकल फ्रियॉन वाले वैसे भी डिस्करेज किए जाते हैं बिकॉज दैट इज नॉट गुड फॉर ओजोन लेयर, तो उसकी जगह दूसरी गैसेस लेते हैं। एनीवे, तो ये स्प्रेयर हो गए। अच्छा, और एग्जांपल देखिए, ये एक हट है, हट में ये रूफ है। क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू V1 को जीरो एज्यूम किया है, क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू एटमॉस्फेयर देयर इज नो डिफरेंस। हाउ मच इज द डिफरेंस, जीरो। तो डिफरेंस को मैंने जीरो लिया, नॉट प्रेशर। और सर, अगर यहाँ पे प्रेशर अलग अलग हुआ, फ्लूइड मींस वहां पे एयर है, तो फिर वो पास्कल्स लॉ को फॉलो नहीं करेगा। पास्कल्स लॉ कहाँ पर, प्रेशर ऊपर कम होगा क्योंकि V2 ज्यादा है, यहाँ कम प्रेशर है और यहाँ ज्यादा है, ठीक है। अगर प्रेशर इंक्रीज हो तो इक्वली होना चाहिए, प्रेशर पास्कल्स लॉ से हर पॉइंट पर इक्वल प्रेशर होना चाहिए। फॉर विच लिक्विड, मूविंग लिक्विड और स्टैटिक लिक्विड। स्टैटिक लिक्विड, दिस लिक्विड इज मूविंग। व्हाई इट इज मूविंग, इट इज मूविंग अंडर प्रेशर, इट इज मूविंग अंडर फोर्स। तो जब हम इस चीज को, मैं देखता हूं स्टूडेंट्स को बहुत कंफ्यूजन होता है, जैसे हमने एक ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाया, ये ऑब्जेक्ट है, ये दूसरा ऑब्जेक्ट है, हमने इस पर फोर्स लगाया 100 न्यूटन,
और ये भी इस पर फोर्स लगाएगा और दोनों चल रहे हैं ए एक्सीलरेशन से, तो बताइए ये जो इस पर फोर्स लगा रहा है वो 100 न्यूटन है, उससे ज्यादा है कि उससे कम है? फिर से यहां पर हम कितना लगा रहे हैं, 100 न्यूटन, और ये दोनों सिस्टम यहां पर जुड़े हुए हैं और ये आगे चल रहा है, तो ये पहला ब्लॉक दूसरे ब्लॉक पर जो फोर्स लगा रहा है ये फोर्स 100 से ज्यादा है, कम है कि इक्वल है? कम है, क्योंकि हम सबको निकालना आता है एक्सीलरेशन इज इक्वल टू टोटल फोर्स डिवाइडेड बाय m1 प्लस m2, ये होता है ओके. अब ये एक्सीलरेशन है तो इस पर लगने वाला फोर्स कितना होगा, दिस इज टू बी मल्टीप्लाइड बाय m2, इसका मास m2, तो f इंटू m2 अपॉन m1 प्लस m2. इससे क्या पता लगता है कि एक्सीलरेशन ये ऐसा आ जाएगा एंड नेक्स्ट विल बी फोर्स ऑन सेकेंड बॉडी. फोर्स कैसे निकालते हैं, दिस इज एक्सीलरेशन एंड दिस इज मास, मास इनटू एक्सीलरेशन, और ये वाला फोर्स पुराने फोर्स से कम है क्योंकि m2 अपॉन m1 प्लस m2 इज लेस देन 1, इसलिए ये फोर्स भी कैसा हो गया, लेस देन दी टोटल फोर्स. f2 f से छोटा, ये छोटा लगता है फोर्स. अब सब जगह फोर्स एक समान नहीं है, तो सब जगह प्रेशर एक समान नहीं है, और ये सिस्टम रुका हुआ है कि चल रहा है? चल रहा है. अब इसके सामने दीवार आ गई, इसके सामने दीवार आ गई और ये रुक गया. अब अगर ये रुक गया तो बताइए ये m1 जो m2 पर फोर्स लगा रहा है, नाउ इट इज लेस देन 100, इक्वल टू 100 और मोर देन 100? इक्वल टू 100. नाउ इट इज इक्वल टू 100, तो इस पे लगने वाला फोर्स कितना, 100, इस पे लगने वाला 100, क्योंकि एक्सेलरेशन क्या हो गया, 0. ठीक है, ये हमने एक्सरसाइज की हुई है. अब दोनों पे फोर्स कैसा है, इक्वल, यही पास्कल्स लॉ. अगर आप स्टेशनरी कर देंगे लिक्विड को तो पूरा प्रेशर हर जगह कैसा मिलेगा हमको, इक्वल मिलेगा, और अगर वो मूव करता है तो मूव करने में प्रेशर का डिफरेंस है इसलिए वो मूव करता है. तो फोर्स हमारा, ये जो फोर्स है, या तो सब जगह एक जैसा हो जाएगा क्योंकि इसको रिएक्शन बराबर मिलेगा, और अगर फोर्स एक जैसा नहीं होता तो ऑब्जेक्ट को चलना पड़ेगा. जैसे यहां फोर्स लग रहा है 100 न्यूटन, यहां से यहां फोर्स लग रहा है 90 न्यूटन, हाउ मच इज द डिफरेंस, 10 कहां खर्च हो गया, तो आंसर है 10 खर्च हो रहा है इसको चलाने में. फिर से देखिए ये एक ट्रेन है और इस पे हमने फोर्स लगाया है, ये यहां पर 100 फोर्स लगाया है, इस पर लगा रहे हैं हम 100, इस पे लग रहा है 75, इस पे लग रहा है 50, इस पे लग रहा है 25 और इसके ये. तो जब हम यहां 100 लगा रहे हैं तो यहां 100 क्यों नहीं लग रहा है, क्योंकि ये 25 को किस पे खर्च कर देता है, अपना एक्सीलरेशन लेने में. इसने 25 खर्च किया अपने एक्सीलरेशन लेने में, इसने 25 खर्च किया अपने एक्सीलरेशन में, इसने अपने एक्सीलरेशन, इसलिए नेक्स्ट फोर्स 25 लेस होते जाता है. लेकिन आप एक्सीलरेशन बंद कर दीजिए, अगर एक्सीलरेशन बंद कर दिया तो किसी को फोर्स की जरूरत है, नहीं है. तो हमने यहां 100 लगाया, इसने कितना यूज किया, 0. अगर इसने 0 यूज किया तो इसने इसको कितना दे दिया, 100. इसने भी 0 यूज किया इसको, इसने भी 0 यूज किया इसको, 100. तो यहां दीवार के सामने ये हमने 4 ब्लॉक रखे, 100 फोर्स लगाया, हर ब्लॉक पे कितना लग रहा है, 100, लेकिन क्या एक्सीलरेशन है, नहीं. तो ये दो चीजें डिफरेंट आपको याद रखनी है. जब हम ऐसे गाड़ी चलाते हैं तो एक्सीलरेशन के कारण हर ब्लॉक फोर्स यूज करता जाएगा, अगले ब्लॉक पे लगने वाला फोर्स कम होते जाएगा, पर अगर गाड़ी रुक गई तो कोई यूज नहीं कर रहा है, हर एक पे लगने वाला फोर्स कैसा हो जाएगा, इक्वल. तो ये चीज बड़ी मुश्किल से दिमाग में बैठती है कि अगर ये फोर्स अलग अलग थे तो सब पे फोर्स बराबर क्यों हो जाता है, रुकने पे क्यों बराबर होता है, आप समझ में आ रहा है, क्योंकि वो फोर्स को कंज्यूम नहीं कर पा रहा, फोर्स को यूज नहीं कर पा रहा, उससे एक्सेलरेशन नहीं बना रहा, और अगर चल पड़ा तो एक्सेलरेशन बनाएगा. वही यहां पर होता है,
अगर ये लिक्विड खड़ा है तो सब जगह प्रेशर कैसा है? इक्वल। और बाय चांस हमने यहां एयर को चला के प्रेशर को कम कर दिया तो ये प्रेशर उसको कंपनसेट करने ऊपर चला जाता है, और यहां का जो डिफरेंस है वो किसमें यूज हो रहा है? इसको मूव करने में। एग्जैक्टली, मूव करने में, क्योंकि प्रेशर के पास एनर्जी होती है। अभी हमने पढ़ा कितनी एनर्जी होती है, पी इंटू वी। तो यहां पर पी बड़ा था, उसने अपनी एनर्जी खर्च की, कितनी एनर्जी खर्च कर दी? एमजीएच। अब उसकी एनर्जी कैसी हो गई? कम। एनर्जी कम तो प्रेशर कैसा हो जाएगा? कम। तो अगर यहां कम प्रेशर है, यहां ज्यादा प्रेशर है, तो कंजर्वेशन ऑफ प्रेशर, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी बिल्कुल बराबर है, क्योंकि इसमें एमजीएच ऐड हो गया, वो यहां पहुंच गया, हर इक्वेशन अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। समझ में आ रही है बात? तो इसलिए यहां और यहां प्रेशर बराबर नहीं होगा, क्योंकि इसके पास क्या है? हाइट। यहां हाइट पे जाने से एमजीएच एनर्जी खर्च हो चुकी है, तो यहां पर प्रेशर कम होना ही होना है। तो यहां पर चलते हुए फ्लूइड में ये लॉ नहीं लगेगा, पास्कल्स लॉ नहीं लगेगा, वो सिर्फ किसके लिए है? स्टेडी स्टेशनरी लिक्विड। ओके, अब हम लोग यहां आते हैं। यहां पर एयर फ्लो हो रहा है, आंधी चल रही है, आंधी चलने से यहां पर भी एयर चलती है और इस एयर को ऐसे जाना पड़ता है। ये कौन सा केस हो गया जो अभी अभी हमने पढ़ा, एरोप्लेन का? तो इसमें ये है ए और ये है बी, कहां वेलोसिटी ज्यादा है? ए पे वेलोसिटी ज्यादा है, तो ए पर प्रेशर कैसा होगा? कम होगा, और बी पे प्रेशर ज्यादा होगा। बी का प्रेशर इसको ऐसे ऊपर दबाता है, क्योंकि हर कॉन्टेक्ट को प्रेशर उल्टा दबाता है। ऊपर का प्रेशर इसको किधर दबाता है? नीचे दबाता है। दिस इज पी ए, दिस इज पी बी, कौन बड़ा है? अभी आपने बताया पी बी बड़ा है, पी ए छोटा है, तो नेट फोर्स किधर होगा? अपवर्ड। हमने इस झोपड़ी के सब खिड़की दरवाजे बंद कर दिए कि आंधी में बहुत तेज हवा आ रही है, कोई हवा अंदर मत आ जाए, ठीक है? और ऐसे हवा चलती है और क्या देखते, इसकी छत उड़ गई, हवा अंदर नहीं आई पर छत उड़ गई। क्यों उड़ गई, अब समझ आया? क्या लगाया हमने? बर्नौली स्प्रे, ठीक है? तो स्प्रेयर, रूफ एंड एरोप्लेन, ये तीन एग्जांपल आपने देखे। एक छोटा सा एग्जांपल हम लोग और देखेंगे, दैट इज बॉल इन द क्रिकेट। क्रिकेट में जो हम लोग बॉल फेंकते हैं उसमें मैग्नस इफेक्ट होता है, यानी उस बॉल को जाते हुए हम लोग मोड़ सकते हैं। आप लोगों में से क्रिकेट खेलते हैं कुछ बच्चे? कोई नहीं खेलता, गुड। तो अगर आप लोग क्रिकेट खेलते हैं तो आपको मालूम है, थोड़ी सी टर्मिनोलॉजी मालूम होगी कि बॉल्स को जो हम फेंकते हैं उसके अलग अलग टाइप है। ओके, हम लोग स्पिन भी करते हैं और स्विंग भी करते हैं। स्पिन किसको कहते हैं? जब एयर जाके ग्राउंड से टकराएगी और ग्राउंड से टकराने के बाद ऐसा मुड़ जाएगी, वो एक स्पिन बॉल होती है। ऐसे स्पिन करके जाएगी, टकराएगी और मुड़ जाएगी। लेकिन हम लोग बॉल को इस तरह से भी फेंक सकते हैं कि जब हम फेंकेंगे तो उसका निशाना इधर होगा और हवा में ही जाते जाते ये ऐसे मुड़ जाएगी, हवा में भी ऐसे मुड़ जाएगी, या ऐसे जा रही है तो ऐसे सामने नीचे चली जाएगी या ऊपर चली जाएगी। ये जो इफेक्ट बॉल में लाते हैं इसको क्या कहते हैं? स्विंग, ठीक है? तो ये एयर में बॉल को स्विंग करते हैं, दैट इज अ फिनोमेना ऑफ बर्नौली थ्योरम। बर्नौली थ्योरम फिनोमेना से इसको इस तरह से एक्सप्लेन करते हैं कि हमारे बॉल में एक सीम होती है, सीम मतलब सिलाई। तो यहां पर यहां से जब हम इसको घुमाते हैं, इसको ऊपर रख के हमने बॉल को इस तरह से घुमाया ऐसे, और यहां पर इसकी सीम, उससे क्या होगा कि ये एयर के साथ ज्यादा अच्छे से फ्रिक्शन करती। अगर हमने बॉल को ऐसे घुमाया और ये स्मूथ साइड है तो ये एयर के साथ फ्रिक्शन नहीं करेगी, ये एयर के साथ फ्रिक्शन करती है। इसलिए स्विंग के लिए ये वाले पोर्शन को घुमाया जाता है। जब हम इसको घुमाते हैं तो देखिए बॉल इस तरफ जा रही है, ये बॉल की वेलोसिटी, ये बॉल की वेलोसिटी है, यहां पर
इसकी सीम है और इसको हमने ऐसे घुमाया, फेंकते समय इसको ऐसे घुमा दिया। अगर इस तरह से घुमा देते हैं, बॉल ऐसे घूम रही है लेकिन जा किधर रही है, आगे। अब इस पर जो एयर आ रही है उसकी स्ट्रीम लाइन को देखिए, ये यहां से एयर को, जो भी एयर पार्टिकल इसके कांटेक्ट में आएगा उसको ये किस तरफ थ्रो करेगी, पीछे की तरफ। इसकी अपनी वेलोसिटी कितनी है, वी। तो अगर ये ना इधर घूमे ना इधर घूमे तो इधर से जो एयर आ रही है इस एयर की वेलोसिटी कितनी होगी, वी। इधर से जो एयर आ रही है उसकी वेलोसिटी भी कितनी है, वी, क्योंकि बॉल की वेलोसिटी क्या है, वी। अब हमने इसको ऐसे स्विंग कर दिया तो इधर से जो एयर के पार्टिकल आ रहे हैं ये सिलाई उन एयर पार्टिकल्स को पकड़ के और ऐसे घुमा देती है, तो इसकी वेलोसिटी हो जाती है वी प्लस डेल्टा वी। यहां के पार्टिकल को ये ऐसा घूमता है और ये ऐसा, इसने यहां के एयर पार्टिकल्स को ऐसे घुमाया जबकि ये इधर जा रहे थे, तो इसकी नेट वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, वी माइनस डेल्टा वी। ये कम वेलोसिटी हो गई और ये हाई वेलोसिटी हो गई, एयर ऑलरेडी इधर जा रही थी और ये स्विंग के कारण और इधर एयर वेलोसिटी और बढ़ गई, तो ये दोनों मिला के कितनी हो गई वेलोसिटी, v प्लस डेल्टा v। इधर कम हो गई v माइनस डेल्टा v। अब बर्नौली थ्योरम लगा दीजिए, जिधर वेलोसिटी ज्यादा है उस तरफ प्रेशर कम, तो इधर प्रेशर कम और इधर प्रेशर ज्यादा, तो यहां का प्रेशर इसको ऊपर फोर्स लगाएगा ये, तो जिधर वेलोसिटी ज्यादा है उधर का प्रेशर कम है, इसलिए इस पर नेट फोर्स किधर लगेगा, ऊपर की तरफ। ऊपर नेट फोर्स लगने से क्या होता है, यहां से बॉलर ने बॉल फेंकी है और उसने यहां पर निशाना दिया, ये यहां पर स्टंप्स हैं, तो बैट्समैन जब इसको देखता है तो बैट्समैन बॉल को आकर टप्पा खाने का इंतजार नहीं करता, वो हमेशा हाथ का लास्ट एक्शन देखता है, और अगर ये हाथ से मैं ऐसा करूंगा तो आपको मालूम है मेरी फेंकी हुई चीज उस कोने में जाएगी, और अगर ऐसा करूंगा तो इस कोने में जाएगी। वैसे ही बैट्समैन को समझ में आ गया लास्ट में इसने हाथ यहां घुमाया तो बॉल यहां आएगी, वो उसी तैयारी से यहां से एक स्टेप आगे लेता है इसको प्ले करने के लिए, यहां पर आके खड़ा हो गया कि यहां बॉल आएगी तो मैं उसको हिट करूंगा बैट के नीचे वाले हिस्से से, लेकिन इसने ऐसा स्विंग किया फोर्स किधर लगा, ऊपर की तरफ, तो हवा में ही इस पे ऊपर की तरफ फोर्स लगा और ये ऐसे आई। अब यहां पर बैट्समैन इसको हिट करने आया था कि इसको नीचे के हिट ऐसे उछलेगी तो यहां मारूंगा, पर ये कहां आ गई, ऊपर आ गई। ये जब ऊपर आ जाती है तो उससे भी ऊपर उठ जाएगी, जब ऊपर उठ जाएगी कैच हो जाएगा, ठीक है। सो दिस इज हाउ द बॉल स्विंग्स, दिस इज नोन एज मैग्नस इफेक्ट। इसी स्विंग को हम किसी भी डायरेक्शन में कर सकते हैं, जैसे हमने इसको उल्टा घुमा दिया तो अब किधर प्रेशर ज्यादा होगा, अभी प्रेशर नीचे ज्यादा था, अगर उल्टा घुमाएंगे तो ऊपर ज्यादा होगा, उस समय बॉल ऐसा ऊपर उठने की बजाय ऐसा नीचे जाएगी। तो ये यहां से बैट्समैन आता है कि बॉल यहां टप्पा खाने वाली है, पर जैसे ही यहां पहुंचता है तो क्या देखता है, यहां टप्पा खा के ऐसा उछल भी गई, और अगर ऐसा उछलेगी तो फिर बैट के ऊपर के हिस्से में आएगी, फिर से कैच हो जाएगा। तो ये हुआ, इसी तरह से अगर हमने इसको ऊपर या नीचे घुमाने की बजाय ऐसा हॉरिजॉन्टल घुमाया, हॉरिजॉन्टल घुमाने से क्या होगा, फोर्स हम इस तरफ भी लगा सकते इस तरफ भी लगा सकते, और ये हवा में ऐसे जाते हुए ऐसे घूम जाएगी, ठीक है। अगर आप ऐसा कर सकोगे तो आपका नाम क्या होगा, मलिंगा। ओके, तो इस तरह से अलग अलग कॉम्बिनेशन हम लोग बना सकते हैं, और इस सब में क्या चीज काम करती है, मैग्नस इफेक्ट या बर्नौली थ्योरम, राइट। तो ये इतने सारे एग्जांपल्स काफी हैं जो कि हमको एक्सप्लेन करते हैं कि बॉल को ये बर्नौली थ्योरम को अप्लाई कर करके क्या क्या इफेक्ट होते हैं।